ਹੈ ਮੀਡੀਆ ਵੇਖ ਰਹੇ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨੇ ਚੰਦਰਨ ਆਰਿਆ, ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੈਪਿਆਂ ਤੋਂ। ਸਰ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ FIR ਮੀਡੀਆ ਦਾ। ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਟੂ ਵੈਲਕਮ ਟੂ FIR ਮੀਡੀਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸੋ ਟੈਲ ਮੀ ਫਸਟ, ਆਪਕਾ ਇੰਡੀਆ ਟ੍ਰਿਪ ਕੈਸਾ ਰਹਾ? ਇਟ ਵਾਸ ਫੈਂਟਾਸਟਿਕ, ਇਟ ਵਾਸ ਬੀਨ ਵੈਰੀ ਪ੍ਰੋਡਕਟਿਵ ਲਾਸਟ 6-7 ਦਿਨ। ਯੂ ਨੋ, ਇਟ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਜਸਟ ਫੋਕਸਡ ਔਨ ਵਨ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਏਰੀਆ, ਇਟਸ ਪੀਪਲਸ ਟੂ ਪੀਪਲ ਕੰਟੈਕਟ। ਟ੍ਰੇਡ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਮੀਟਿੰਗਸ ਹੁਆ, ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਕਨੈਕਸ਼ਨਸ ਹੁਆ। ਅੱਜ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮੋਦੀ ਐਂਡ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਟਰੂਡੋ ਮਿਲ ਕੇ ਬਾਤ ਕੀ ਹੈ, ਇਟਸ ਬੀਨ ਵੈਰੀ ਪ੍ਰੋਡਕਟਿਵ ਹੁਆ। ਸਭਸੇ ਖਾਸ ਕਿਆ ਰਹਾ ਆਪਕਾ ਇਸ ਟ੍ਰਿਪ ਮੈਂ? ਦੀ ਖਾਸ ਕਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਦੀ ਲਵ ਐਂਡ ਐਨਥੂਜ਼ੀਅਮ ਆਫ ਪੀਪਲ, ਵੈਦਰ ਵੈਨ ਯੂ ਵੈਂਟ ਟੂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਵੈਨ ਯੂ ਵੈਂਟ ਟੂ ਅਹਿਮਦਾਬਾਦ, ਦੀ ਕਾਇੰਡ ਆਫ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਦ ਪੀਪਲ ਹੈਡ, that has been very very fantastic. And which place you like the most? You know, originally I'm from Bangalore se hu. Pehla bar Ahmedabad gaya hu, pehla bar Amritsar gaya hu, Mumbai bhi gaya tha. I would say still Delhi is the best. Delhi is the best. Ji. ट्रेड के बारे में आपने बोला, ट्रेड के बारे में आप लोगों से काफ़ी मिले, इन्वेस्टर्स से मिले, बहुत बहुत बड़ी कंपनियों से पीएम ट्रूडो ने मुलाकात की। क्या बेस्ट रहा, क्या MOUs वगैरह साइन किए गए, क्या नया हुआ? द मोस्ट प्रोडक्टिव मीटिंग जो दैट वॉज हैपेंड इफ यू आस्क मी अदर देन द पॉलिटिकल थिंग इज प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने बिरला कंपनी के साथ, टाटा कंपनी के साथ, ही मेट विद द कैप्टन्स ऑफ द इंडस्ट्री एंड द काइंड ऑफ डील्स दे डिस्कस्ड, दैट हैज बीन वेरी इंपॉर्टेंट। आज मैंने भेंट किया कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री का प्रेसिडेंट, देन फेडरेशन ऑफ चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री फिक्की का प्रेसिडेंट से मुलाकात हुआ, एंड द काइंड ऑफ इंट्रैक्शंस वी हैड एंड द काइंड ऑफ नॉलेज दे हैव अबाउट कनाडा एंड द कनाडा बीइंग सो बिजनेस फ्रेंडली व्हिच दे अप्रिशिएट। ट्रेड को लेकर अगर हम बात करें, एक ये बात भी आई है कि 5800 जॉब्स निकाली जाएंगी, इतना इन्वेस्ट किया जाएगा, वो सब क्या है? इंडियन इन्वेस्टमेंट इन कनाडा वेरीज फ्रॉम फार्मास्यूटिकल्स टू फॉरेस्ट इंडस्ट्री टू ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री एंड ऑफ कोर्स ऑन द IT साइड आल्सो लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट्स आर गोइंग ऑन। सो जॉब्स हैव बीन क्रिएटेड इन डिफरेंट सेक्टर्स ऑफ कैनेडियन इकोनॉमी, वी लाइक दैट डाइवर्सिफिकेशन। एजुकेशन हब कनाडा बन चुका है, एजुकेशन हब। इमिग्रेंट जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको लेकर क्या नई पॉलिसीज आने वाली है? इनफैक्ट द पॉलिसीज वी हैव इंप्लीमेंटेड ऑलरेडी स्टार्टेड यील्डिंग रिजल्ट। आज इंडिया से 124,000 स्टूडेंट्स है, पॉसिबली इंडिया विल बिकम नंबर वन सोर्स ऑफ स्टूडेंट्स इन दिस ईयर। सो व्हाट वी हैड स्टार्टेड इट इज ऑलरेडी स्टार्टेड यील्डिंग फ्रूट्स टुडे। नेपियन से हैं आप, मेंबर पार्लियामेंट, नेपियन के लोगों के लिए 2019 में इलेक्शंस होने जा रहे हैं, तो उनके लिए अब क्या खास होने वाला है? दी नेपियन में क्या होता है, यू नो, पीपल इवैल्यूएट अस ऑन डिफरेंट लेवल्स, व्हाट वी डिड एज द गवर्नमेंट, व्हाट आवर प्राइम मिनिस्टर डिलीवर्ड, व्हाट वी एज द पॉलिटिकल पार्टी वी हैव कमिटेड एंड व्हाट वी हैव डिलीवर्ड, एंड मी एज अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट व्हाट हैव बीन माई सर्विसेज टू माई कंस्टिट्यूएंट्स। So people will look at all these things, then take a decisions, and I'm quite confident that the decisions they are going to take is going to be favorable to us. 3 years are almost completed. Ajay. What are the achievements? There are achievements at different levels. At the very national level, we have brought in the child benefit, which has been fantastic. 9 out of 10 families ko benefit hua hai. And then in respect to the, you know, there are 11 million working Canadians without a workplace pension plan today. 11 million working Canadians. So when many of them retired, they retired directly into poverty. To tackle that, we have reformed CPP. Very, very big thing we have done. So at the city level, we have invested in transit infrastructure. You know, not only national level, every single major city we have invested in transit. So these kinds of things which we have delivered in the last 3 years, that has been quite remarkable. If we talk about Amazon, Amazon has decided to set a headquarter office in Toronto. What is that? See, Amazon, whatever the decisions they make, of course, so we want them to set up in Toronto. However, they will evaluate all the bits they have got from different parts, different cities in the United States and Toronto, of course. It is a very, very big move. We will be very glad if they choose Toronto as the place. That will be a breakthrough. But even otherwise,
our investments in the technology sector is growing. In fact, to give one example, ऑटावा में आज भी 3,000 वैकेंसीज है हाई टेक्नोलॉजी सेक्टर में. वी आर नॉट फाइंडिंग द टैलेंट. टुडे अनएम्प्लॉयमेंट रेट इज 41 ईयर्स लो है. अच्छा स्टाफ मिलना बहुत मुश्किल हो रहा है आजकल. टैलेंट नहीं है कनाडा में। टैलेंट का मतलब होता है वेरी हाई टेक्नोलॉजी सेक्टर में द नंबर ऑफ पीपल कमिंग आउट ऑफ द यूनिवर्सिटी विथ दैट. फॉर एग्जाम्पल इन डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग द रेडियो फ्रीक्वेंसी हार्डवेयर डिजाइन टैलेंट इज नॉट अवेलेबल. सो दीज आर द नीच काइंड ऑफ टैलेंट दैट इज नॉट अवेलेबल. तो जनरल टैलेंट तो है मगर व्हेन वी गो इनटू हाईटेक व्हेन वी गो ड्रिल डाउन टू पर्टिकुलर सेगमेंट्स ऑफ द हाईटेक सेक्टर्स वी नीड टैलेंट एंड दैट इज वेयर आवर इमिग्रेशन पॉलिसीज इज हेल्पिंग. वी हैव ब्रॉट इन द न्यू एक्सप्रेस एंट्री सिस्टम वेयर आवर टेक्नोलॉजी कंपनीज कैन रिक्रूट इन द मैटर ऑफ 2 वीक्स ए न्यू टैलेंट फ्रॉम एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. एज अ टॉक अबाउट इमिग्रेशन पॉलिसीज, तो इंडिया से जो स्टूडेंट्स जाते हैं हाँ जी वो यहाँ से जो स्टडीज करके जाते हैं उनके लिए वहाँ जाकर थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, तो उसके लिए कुछ चेंजेस या रूल्स लाने की जरूरत है? मुझे पूछा तो ज़्यादा चेंज करने का ज़रूरत नहीं है बिकॉज स्टूडेंट्स हैव बीन कमिंग टू कनाडा फॉर डिकेड्स. फॉर लॉ सो मेनी डिकेड्स स्टूडेंट्स हैव बीन कमिंग. दे आर वेरी ईजिली फिटिंग इन टू द कैनेडियन स्कूल यूनिवर्सिटी सिस्टम और द कॉलेज सिस्टम एंड ग्रेजुएटिंग. एंड यू नो वी हैव ऑलरेडी सीन दैट इंडिया हैज बिकम नंबर वन इन द सोर्स ऑफ स्टूडेंट्स. सो समथिंग इज गोइंग ऑन ऑलरेडी राइट. लेट्स नॉट फिक्स समथिंग दैट इज नॉट ब्रोकन. बिलेटरल ट्रेड की बात की जाए तो ऑलमोस्ट डबल हुआ है इस साल, बहुत ज्यादा हुआ है, तो उसका कितना ज्यादा इफेक्ट इकॉनमी पे पड़ने वाला है? एंड द बायलैटरल ट्रेड बिटवीन कनाडा एंड इंडिया एट $8 बिलियन दो इट इज ग्रोइंग क्वाइट वेल इफ यू आस्क मी. ये बहुत लो है, बहुत लो है. ये $8 बिलियन आप कंपेयर करिए कनाडा अमेरिका का ट्रेड के साथ. रोज एवरी सिंगल डे $2 बिलियन ट्रेड होता है कनाडा एंड अमेरिका का बीच में एंड इंडिया के साथ साल में सिर्फ $8 बिलियन. सो द पोटेंशियल फॉर ट्रेड बिटवीन कनाडा एंड इंडिया इज ह्यूज. सो देयर इज लॉट ऑफ पोटेंशियल. वी आर ग्रोइंग, वी वांट टू ग्रो मच फास्टर. इन 2019 इफ आई टॉक अबाउट इलेक्शंस, 2019 लीडरशिप इलेक्शंस, तो आपके और कौन से मोटिव्स रहने वाले हैं? See, there are, okay, number one, we have already made strong promises in 2015 elections, which we are implementing. And in April, next month, I mean, in another less than 2 months, we will be meeting in Halifax, the policy convention of the Liberal Party, meet kar rahe, and we will develop the new policies that we will be presenting to the electorate. It can be on pharma care, it can be on skills, we don't know that yet. The party policy conference will meet in Halifax, then we will decide what are the policies we have to present to the Canadians in the next election. Though Prime Minister have a very huge fan following, but still humne town hall meetings mein dekha unke, to unko bahut boycott bhi kiya gaya, unko bahut teekhe sawalon ka samna bhi karna pada, students ka ya media ka, to wo sab kya hai? It is that is the functioning democracy. Functioning democracy mein you cannot always expect only positive questions and positive responses. See, Canada is a very democratic, very involved country. We know Canadians are very much involved in the policy side of any government. So it is possible that some people have a different approaches to the same problems. Sab logon ka ek hi maksad hai, that is Canadians should get benefited. Right. But how to achieve that? आपका वे दूसरा हो सकता है, हमारा वे दूसरा हो सकता है. सो देर इज गोइंग टू बी अ नेचुरल डिफरेंस. वन और टू क्वेश्चन विल यू नो वी हैव टू लुक एट दोस क्वेश्चन फ्रॉम दैट एंगल. दैट इज द ऑब्जेक्टिव मे बी द सेम बट योर अप्रोच एंड आवर अप्रोच मे बी डिफरेंट टू सॉल्व द सेम प्रॉब्लम. अभी तक जितने प्रॉमिसेस किए गए थे 2015 में, वो सारे फुलफिल किए हैं लिबरल पार्टी ने? नॉट एट, बट वी आर वेल ऑन द वे ऑफ डूइंग इट. यू नो दैट इज द रीजन व्हाई वी हैव सेट इट अप टू द पब्लिक दैट पीपल कैन ट्रैक what we have already done, what we promised, where are we now, where we will be in the next 1 year. So we have made it very transparent, very open. I will tell you, we will not be able to fulfill every single promise we make. However, people know that we are on the way of achieving most of the promises that we made. ये जो इंडिया टूर रहा है लिबरल पार्टी, पीएम ट्रूडो का, ऑल एमपीज का, ये कैसा रहा है ऑल ओवर देखा जाए तो?
It's fantastic. It's beautiful. For both the countries. For both the countries. You know, I originally from India, from South Indian city of Bangalore. So I know quite a number of people on the everyday basis. I interact with them. Even here, you know, in Ahmedabad, Amritsar, Mumbai, Delhi, I meet ordinary people and they love Canada. They love Canadian prime ministers. The effect has been really fantastic. थैंक यू सो मच सर फॉर टॉकिंग विद यू. थैंक यू सो मच. तो ये थे हमारे साथ मिस्टर चंद्रन आर्यन, मेंबर पार्लियामेंट नेपियन से.